तो कैसे आप सभी लोग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज का ब्लॉग शुरू कर रहे हैं बारिश के साथ। तो अब नहाएंगे अपन बारिश के अंदर। 3, 2, 1 जाम। तो गाइस बारिश के अंदर नहा के आ चुके हैं। तो अब पूरी बॉडी के अंदर पहन रहे हैं। तो इसी के साथ ये ब्लॉग एंड बाय।